ओम गुरुदेवाय नमः। सभी दर्शकों को नमस्कार और अभिवादन। सभी का आज का दिन शुभ रहे। आज अपने चैनल के माध्यम से खांसी रोग में प्रयोग होने वाले शीतोपलादी चूर्ण का यहाँ पर कुछ वर्णन करेंगे। मित्रों, खांसी अपने आप में भयानक रोग तो नहीं है, लेकिन यह उपेक्षा के योग्य भी नहीं है। खांसी यदि लगातार कुछ दिन तक रहती है तो इसका इलाज होना बहुत मुश्किल हो जाता है और पुरानी खांसी होने पर बहुत कड़े परहेज करने पर ही पुरानी खांसी में आराम होता है। खांसी रोग की उत्पत्ति अधिकांश गले की नली की खराबी, फेफड़ों में कहीं जलन होना, लीवर में पीड़ा, सर्दी जुखाम आदि के कारणों से खांसी हो जाती है। अपने आप में खांसी कोई भी स्वतंत्र रोग नहीं है, अर्थात खांसी दूसरे रोगों का लक्षण मात्र है। तब भी खांसी यदि बहुत लंबे समय तक हो तो उसका इलाज बहुत ज़रूरी है। और खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी और कफ वाली। वस्तुतः प्रारंभ में तो सूखी ही खांसी होती है, लेकिन धीरे धीरे वह पुरानी होने पर फिर कफ वाली खांसी होने लगती है। टॉन्सिल बढ़ जाने के कारण भी खांसी हो जाती है और जिसमें गले में सरसराहट के साथ जल्दी जल्दी सूखी खांसी होने लगती है। बहुत खांसने से थोड़ा बहुत कच्चा झागदार थूक आता है। जिस भी कारण से खांसी पैदा हुई है उस तरफ ख्याल करके अपना इलाज अवश्य कराना चाहिए। शुष्क या तर खांसी, जो भी खांसी हो उसकी दवा कीजिए और खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। खांसी रोग के लिए हम यहाँ पर शीतोपलादी चूर्ण का विशेष वर्णन करेंगे। इस शीतोपलादी चूर्ण को महासुदर्शन चूर्ण शहद के साथ मिलाकर खाया जाए तो खांसी में बहुत अच्छा आराम देती है। और शीतोपलादी चूर्ण को बनाने के लिए बहुत सरल उपाय है, जिसमें हमें मिश्री अर्थात देशी खांड से बनी हुई मिश्री 192 ग्राम, 96 ग्राम वंशलोचन, 48 ग्राम छोटी पीपल, 24 ग्राम छोटी इलायची और 12 ग्राम दालचीनी लेकर इन पांचों दवाओं का चूर्ण कर लें। और इस चूर्ण को 12 ग्राम की मात्रा में लेकर 24 ग्राम शहद से मिलाकर दिन रात में कम से कम 5 से 6 बार चाटें। यह शीतोपलादी चूर्ण वैद्यनाथ का बहुत ही गुणकारी है। सब प्रकार की खांसी में, दमे में, पुराने ज्वर होने पर, बदहजमी में और खाने में अरुचि पैदा होने पर, रक्तपित्त आदि रोगों में भी यह उत्तम फल देता है। अतः शीतोपलादी चूर्ण को खांसी अर्थात काश रोग में अवश्य प्रयोग करें। यदि बहुत जोर की खांसी हमें हो रही है तो लगभग एक खुराक में 125 मिलीग्राम से 250 मिलीग्राम तक सहस्त्रपुटी अभ्रक भस्म मिला देने से बहुत शीघ्र फायदा होता है। और यह शीतोपलादी चूर्ण में विशेष ध्यान यह रखना है कि शीतोपलादी चूर्ण सूखी खांसी में विशेष प्रभावशाली है। अतः शीतोपलादी चूर्ण का सूखी खांसी में प्रयोग करें। यह योग निरापद है। 5 साल से लेकर 100 साल के व्यक्तियों के लिए यह शीतोपलादी चूर्ण आयुर्वेद का एक अमृत ही कहा जाएगा। नमस्कार। यदि आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो हमारे
इस वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आगे भी धीरे धीरे योग और आयुर्वेद से संबंधित बहुत सारी पुष्ट जानकारियाँ आप तक पहुँचाई जाएंगी। धन्यवाद।